दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं अडूसा के पौधे की। अडूसा एक औषधीय पौधा है जिसे आयुर्वेद में खास महत्व दिया गया है। इसे वासा या मालाबार नट भी कहा जाता है। इसकी पत्तियों का उपयोग खांसी, दमा और सर्दी जुकाम में किया जाता है। यह पौधा साल भर हरा रहता है और पत्तियां झड़ने के बाद भी जल्दी नई पत्तियां निकल आती हैं। यह पौधा वातावरण को शुद्ध करता है और हवा से धूल व जहरीले कण सोख लेता है। कई लोग इसे घर या आंगन में इसलिए भी लगाते हैं कि यह खांसी जुकाम से बचाव में मदद करे। ऐसे ही शॉर्ट वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें।